अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज मी महानूर अल्ताफ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। आज हम डिस्कस करेंगे कि जोरों में से पटाखों की आवाज क्यों आती है। कुछ लोगों के उठते बैठते नमाज पढ़ते हुए और डिफरेंट डेली लाइफ की एक्टिविटीज करते हुए जोरों में से टक टक की आवाज आती है, जिसे हम पॉपिंग या क्लिकिंग साउंड भी कहते हैं। इसकी डिफरेंट वजूहात हो सकती हैं। कुछ लोग का ख्याल है कि जब हमारी बोन बोन से टकराती है तो तब ये आवाज आती है, हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारे जॉइंट के दरमियान एयर बबल बन जाता है। जैसे ही हम कुछ मूवमेंट करते हैं, अपने हाथ की मूवमेंट करते हैं, तो क्या होता है, वो जो एयर बबल है वो डिसलॉज होता है, ये बर्स्ट होता है। तो ऐसा रिजल्ट ये आवाज आती है। बट कुछ लोगों में ये बहुत ज्यादा होता है। इसकी डिफरेंट वजूहात हो सकती हैं। जिन लोगों का वेट बहुत ज्यादा होता है, वाटर इनटेक बहुत कम है, बॉडी डिहाइड्रेटेड रहती है, इसके अलावा स्मोकिंग करते हैं, इन लोगों में ये चीज कॉमन होती है। बट कुछ लोगों में पहले एक्सीडेंट हो चुका है तो तब भी हो सकती है। हमारे कि हमारी जॉइंट्स के अराउंड जो है वो मसल्स होते हैं, कार्टिलेज, लिगामेंट्स वगैरह, टेंडन्स होते हैं, अगर वो वीक हो जाए, लूज हो जाए तो उसकी वजह से भी आवाज आती है। अब ये आवाज आना, पटाखों की टक टक की आवाज आना जोरों में से, ये हार्मलेस है अगर आपको इसके साथ कोई भी पेन नहीं है। बट इन केस आपको ये आवाज आने के साथ साथ पेन भी हो रही है तो आपको इस चीज को सीरियस लेने की जरूरत है और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। बिकॉज कोई ना कोई पैथोलॉजी हमारे ज्वाइंट में चल रही होती है, जिसकी वजह से पेशेंट पेन की कंप्लेन करता है, उसके ज्वाइंट से पॉपिंग साउंड भी आती है। अब हम इसको किस तरह से मैनेज कर सकते हैं। आपने गर्म पानी का इस्तेमाल करना है, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स वगैरह का कम इस्तेमाल करना है। इसके अलावा आप वार्म वाटर लेके गर्म पानी में थोड़ा सा सोल्ट डालकर भी नहा सकते हैं, ताकि जो है ये आवाजें वगैरह जो आती हैं वो कम हो जाएंगी। तो एक्सीडेंट वगैरह हुआ है, उसकी वजह से कार्टिलेज अगर डैमेज हो गया तो उस अरसे के लिए हम लोग सप्लीमेंट्स या ब्रेसेस वगैरह का इस्तेमाल करेंगे, जो कि वो हीलिंग को प्रमोट करेगा। जैसे ही हीलिंग हो जाएगी, जॉइंट में से जो क्लिकिंग साउंड आ रही है वो भी आना बंद हो जाएगी। तो समटाइम्स ख्याल किया जाता है कि जिन लोगों को बोन्स वीकनेस है उन लोगों की बहुत ज्यादा पॉपिंग साउंड आती है। तो उस केस में हम लोग रिकमेंड करते हैं कि आपने कैल्शियम और विटामिन डी के सप्लीमेंट्स लेने हैं। हमेशा जब भी आपने कैल्शियम के सप्लीमेंट दे रहे हैं तो उसके साथ विटामिन डी लेना बहुत ज्यादा जरूरी है। बिकॉज विटामिन डी जो है कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन करवाता है। और आपने एक दिन में एक टैबलेट लेनी है, जो कि 500 मिलीग्राम से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। और आप इसका इस्तेमाल खाने के बाद कर सकते हैं, जो कि उसकी एब्जॉर्प्शन अच्छे तरीके से होगी। उम्मीद करती हूँ कि ये मेरी वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव रही होगी। इसी तरह की मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस हासिल करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। मिलती है अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।